एक छोटे से गाव में शिवा नाम का लड़का रिता था शिवा की शादी रिवा नाम की लड़की से हो गई थी शिवा की शादी होके कई साल बीच चुके थे अब शिवा पूरी तरीके से शराबी हो गया था शिवा अपनी पत्नी के पास आता है और कहता है अरे चल मुझे पैसे दे मैंने बहुत दिनों से शराब नहीं पीए रेवा बिचारी डरी डरी हुई थी इसलिए वो शिवा को पैसे दे देती है शिवा पैसे लेकर अपनी दोस्त के पास जाता है और उससे कहता है अरे ये दिख भाई मुझे पैसे मिलगे आज तो शराब पीएंगे आज की शराब मेरी तरब से और ऐसे ही बहुत सारे साल बीच जाते है और शिवा को एक बेटा भी होता है शिवा फिर से अपनी पत्नी के पास जाता है और कहता है अरे चल मुझे पैसे दे मुझे फिर से श उसको खिलाने के लिए पैसे नहीं है और आप मुझे के रहे है शराप पिने के लिए पैसे दो ये कैसे हो सकता है फिर शिवा कहता है क्या बोली पैसे नहीं है तो ये ले मेरी मार खा फिर शिवा अपनी पत्नी को पीटने लगता है तब उसका बेटा कहता है अरे पापा क्या कर रहे हो आप मेरी माँ को छोड़ दीजिए मेरी माँ को मत मारिये फिर शिवा गुस्ते में चलगाता है फिर रेवा कहती है हे भगवान हमारी मदद करो हब तो अमारा परिक्षा लेना बंद करो भगवान मदद करो अमारी फिर शिवा रास्ते से जा रहा होता है तब उसकी स सारी शराब पीरे हो शरम नहीं आती साले शराब पेते हो और अपनी पत्नी को मारते हो और पैसे भी नहीं कमाते हो अब यह लो तुमें भी मजा आएगा मार खाके अब तुमें भी पता चलेगा कि मार कैसे होती है तब ही वो पुलिस वाला शिवा को बहुत पीटता है और शि अगली बर बता चला तो बहुत पीटूंगा समझे तुम फिर शिवा केता है आज समझ गया साप समझ गया फिर शिवा वहाँ से चला जाता है फिर शिवा शराप को छोड़ कर काम जंदा करकर अपनी परिवर के साथ खुशी-खुशी रहता है